संबलपुर सिटी स्टेशन अंचल झांकरपड़ार विपुल परिमाण कप सिरप जबत होइछि 1440 बोतल कप सिरप जबत सहित घटना 5 जन को गिरफ्त करा जायछि। गोटे कार गोटे स्कूटी और 10,000 टंका भी जबत होइछि। समस्त अभियुक्तंकर घर संबलपुर अंचल कोलकातारू जड़े अभियुक्त कप सिरप चोरारे मगाइथुवा बेले सिटी स्टेशन अंचल अन्य मानकु बिक्री करा जायथांता एगुड़िक एथिपाई समाने सेठारे क्रेता माने भी पहुंचीथिले। अभियुक्त मानकु एनडीपीएस एक्ट गिरफ्त करा जायछि। जबत कप सिरप आनुमानिक मूल्य 5 लाख टंका हेबो बोली पुलिस कहछि। देखो आमर जो एसपी संबलपुर साहब निर्देश क्रमे आमर जो ड्रग्स उपर जो स्पेशल ड्राइव चलछि सेथिरे आज सकाळे आमर 5टा बेले गोटे आमर खबर पाइथिले धनुपाली आईसी धनुपाली जे आमर जो सिटी स्टेशन रही तार पछपटे जो झाकरपड़ा रही सेठी किछि पिला अछंती गैदर अछंती गोटे गाड़ी अछि एवं स्कूटी माने अछि एवं 5-6टा पिला अछंती एवं से माने सेठी कोरेक्स जो आसी कलकाता से जो आज जेमती हुए से पश्चिम बंगरू सेटा डिस्पर्स करबा पे चालान करबा पे चेष्टा करन सेथिरे आमर स्टाफ रेड करथिले एवं से जगह रे टोटाल 5 जन को आमर एप्रिहेंड करथिले विथ गोटे एक्सयूवी गाड़ी गोटे स्कूटी से जगह डिटेन करथिले एवं एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट को प्रेजेंस रे तलाशी कर टोटाल 12 पेटी माने 1440 बोतल कप सिरप कोडेन युक्त कप सिरप जबत करथिले। संबलपुर सिटी स्टेशन अंचल झांकरपड़ारे घटना जोठु विपुल परिमाण कप सिरप जबत करा जायछि। अधिक सूचना नबा संजय जेना संबलपुर ब्यूरो चीफ आम सहित फोन लाइन अच्छे। संजय ये गोटे अविरत भाव सेठी चेष्टा एमती चलीथिला कि कप सिरप जो माने निशाद्रव्य भाव तार सेवन करुछंती बा व्यवहार करुछंती सेमानक निकटरे पहुंचेबा पई कारण 5 जन गिरफ्त होछंती। एते परिमाण कप सिरप जतबळे जबत होउछि शंका या जे रीतिमत भाव रे गोटे रैकेट चलीथिला कि देखो संबलपुर पुलिस पक्षर निशा निवारण गोटे स्पेशल ड्राइव चलती स्वतंत्र अभियान चलती से क्रम में भिन्न भिन्न थाना पक्षर भिन्न भिन्न प्रकार निशा द्रव्यर चोरा चालान व्यवहार या चेकिंग कराई जो घटना घटी धनुपाल थाना अंचल ये सिटी स्टेशन पाखे रही लोकेशन रही से जगह जो झाकरपड़ा अच्छी से ट्रांसपोर्टिंग आसीला वेस्टबंगलू जो कप सिरप आसला इलिगाल कप सिरप पाखापाखि 1440 बोतल कप सिरप आसीला सेठाकू क्रेता मैंने आसी छोट बेपारी जो मैंने आसते किणिकी नहीं पुणी बिकी था विभिन्न दुकान छक जगह बिकी था कौन सूत्र खबर पाई धनुपाली पुलिस पहुंची डिलिंग चलता से समय से धरी सहित गोटे एसयूवी गाड़ी धरता गोटे स्कूटी 10,000 टंका 4 जन को गिरफ्त कर गिरफ्त करा सहित पाखु जो जबत होती कप सिरप तार मूल्य पाखापाखि 5 लाख टंका हेबो बोली पुलिस कही। तेबे ये जो चेन चली ये वेस्टबंगलू संबलपुर बरगड़ एमती ये चेर बिछे चलती भिन्न भिन्न समय या पूर्व सदर थाना पक्ष विपुल परिमाण जबत कराई कप सिरप तार चेर जाइला वेस्टबंगल को सेठी जे माफिया रही से सिंडिकेट चली वेस्टबंगलू से पठाउछंती संबलपुर को संबलपुर निर्दिष्ट जगह पहुंचला पर सेठारे क्षुद्र व्यवसाय माने सेठू से रिसीव करके नहीं भिन्न भिन्न जगह बांटुछंती से बिक्री करछंती एई नेटवर्क तंगर चली किंतु बड़ कथा होची गोटे पक्षरे पुलिस सफलता कहि परिबा अन्य पक्षरे पुलिस जो मूल कार्पोरेटर जे वेस्टबंगल बसिकी मूल माफिया जी तांको पाखरे पहुंचबार आवश्यकता रही नतले चेर ये उपड़ब ना एमती बारंबार धरा होथुबो पुलिस बाबा नौथुबो किंतु मुख्य कार्पोरेटर ताकू जे पर्यंत पुलिस न धरी से पर्यंत चली। धन्यवाद संजय तमाम सूचना और अपडेट पाई। जो कथा संजय कहते जे मुख्य किंगपिन जे मुख्य कार्पोरेटर ता पाखरे पुलिस पहुंचबार आवश्यकता रही कारण अन्य मानक गिरफ्त करदबा बा जो माने लिंक रे अछंती से मानक गिरफ्त करदे बाहाबा नहीं गले हेबो नहीं। मुख्य कार्पोरेटर पाखरे जीए प्रकृत रे रैकेट को परिचालना करूछि ता पाखरे पहुंचबा पुलिस पाई गोटे बड़ चैलेंज।